अस्सलामुअलैकुम वीवर, मैं और मेरा दोस्त आज न्यू व्लॉग बना रहे हैं। हम अबशार की तरफ जा रहे हैं 3 मोटरसाइकिल पर। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर और वीडियो स्किप नहीं करना है, वीडियो पूरा देखिए। कोई मेंढक नज़र आ रहे हैं जो पानी को छलांगे लगा रहे हैं। ये तालाब का वीडियो है। इससे आगे हम अबशार की तरफ जा रहे हैं। अगर हमारा बुजुर्ग लोग बकरी शकरी जब चला रहा था वो पानी शानी दे रहा था। अभी हम आगे अबशार की तरफ रवाना हो गए।
मैं कैमरा पानी में चेक करो, मेरे दोस्त पानी में तैर रहे हैं।